लकड़बग्गा हाथी के झुंड को देखता है और उसे लगता है कि वो हाथी के छोटे बच्चे को आसानी से मार लेगा। और जब हाथी का झुंड निकलता है तो लकड़बग्गा उसके पीछे पीछे जाता है ताकि वो हाथी के छोटे बच्चे को आसानी से मार सके। और लकड़बग्गे उसी तैयारी में होते हैं कि कैसे हाथी का बच्चा अकेला दिखे और उसे उठाकर लेके जाए। और उसी समय वहाँ पर हाथी की माँ आ जाती है जो कि देखती है कि लकड़बग्गा शिकार करने की तैयारी में है और उन सारे लकड़बग्गों को वहाँ से भगा देती है। उसके बाद वो अपने दोनों बच्चों को सुरक्षित स्थान पर लेके जाती है। दोस्तों, एक माँ अपने बच्चों के लिए कितना ज्यादा ध्यान देती है, चाहे वो इंसान हो या जानवर। क्या आप भी अपनी माँ से प्यार करते हैं? तो वीडियो को एक लाइक जरूर कर देना।